Hello dear children, a very warm welcome to my maths video class for 23rd June. I'm sure children you all are doing good, you all are taking good care of yourselves, you are following all the safety precautions, safety protocols, following all the COVID protocols and staying home, staying indoor and keeping yourself safe. Keeping yourself safe is the most important thing at the moment. Okay? So listen to your parents, listen to your elders, follow all the COVID protocols, whatever is supposed to be done by us, जो भी हमें करना चाहिए वो हमें सारे काम करो एंड अपने आप को सेफ रखो. As you all know children, since schools are closed because of this ongoing COVID pandemic, we are having online classes and along with online classes we upload videos on a daily basis. ठीक है, जैसे हम किसी भी चैप्टर को क्लास में जैसे हम पढ़ाते हैं, इन द सेम मैनर जो भी चैप्टर हम क्लास में पढ़ाते हैं बिल्कुल वैसे ही हम वीडियोस में वी टीच इन एग्जैक्टली द सेम मैनर. जैसे हम क्लासरूम टीचिंग करते हैं बिल्कुल वैसे ही हम वीडियोस में पढ़ाते हैं एंड दीज वीडियोस आर अपलोडेड ऑन अ डेली बेसिस. लेसन के सारे टॉपिक्स, ईच एंड एवरीथिंग इज कवर्ड इन द वीडियोस. इन वीडियोस में लेसन की हर एक चीज कवर्ड है. ठीक है, हर एक टॉपिक कवर किया हुआ है. तो आप इफ यू गो थ्रू द वीडियोस, आप वीडियोस अगर देखोगे तो यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द होल चैप्टर. एंड फॉर डाउट क्लियरिंग, इफ यू हैव एनी डाउट, इफ यू हैव नॉट अंडरस्टूड एनीथिंग, ऑनलाइन क्लासेस आर देयर एवरी डे. यू कैन क्लियर योर डाउट, यू कैन क्लैरिफाई योर डाउट इन द ऑनलाइन क्लास द नेक्स्ट डे. So that means children, we have online classes as well as videos simultaneously. ठीक है, so I would suggest you rather, मैं आप लोगों को ये बोलूंगी कि आप रोज वीडियो देखोगे and I hope and I am sure you all are watching videos on a daily basis. आप लोग रोज videos देख रहे हो. Okay? So children, as you all know, we are doing chapter number 5 which is shapes and patterns. In this chapter, I have explained about two-dimensional shapes. Two-dimensional shapes, इसको बोलते हैं. That means the shapes which have only two dimensions, length and breadth. There are lot of two-dimensional shapes. These are known as plane shapes also. So there are lot of plane shapes which does not have any dimension, length, breadth कुछ नहीं है. They are just plane shapes. Like circle है, it is made up of one curved line. Oval है. Oval is made up of one curved line. आप जो cloud बनाते हो, so that is also made up of curved lines. So these does not have any length and breadth. But since they do not have any height, किसी की height नहीं है, so they are all plane shapes. ठीक है, तो हमने plane shapes के बारे में पढ़ा कि like how many plane, basic plane shapes जो है, square है, जैसे मैंने आपको दिखाया भी था. I will just show you once again. ये मैंने शेप्स दिखाए भी थे. स्क्वायर, इट इज मेड अप ऑफ फोर स्ट्रेट लाइंस, इट हैज फोर कॉर्नर्स. सिंस इट इज मेड अप ऑफ फोर स्ट्रेट लाइंस, सो इट हैज फोर कॉर्नर्स ऑल्सो, 1, 2, 3, 4. ठीक है, इट इज मेड अप ऑफ फोर स्ट्रेट लाइंस एंड ऑल द साइड्स आर इक्वल. ठीक है, देन नेक्स्ट इज अ रेक्टेंगल. अ रेक्टेंगल इज ऑल्सो मेड अप ऑफ फोर लाइन्स बट all the sides are not equal. Opposite sides are equal, that means this and this, this and this. This is also made up of four lines. I can hold it like this, I can hold it like this. This also has four corner, 1, 2, 3, 4. Okay, this also has four corners. Now next is triangle. Triangle, this is also made up of straight lines, three straight lines. In a rectangle also, since four corners are there, four angles भी हैं इसमें. A triangle is made up of three straight lines. Since it is made up of three straight lines, there are three corners. ठीक है, 1, 2 and 3. And हर एक corner पे एक angle बनता है. That means two point
इज द प्लेस वेयर टू लाइन्स मीट, जहां पे टू लाइन्स मीट करती है, दैट इज पॉइंट, एंड पॉइंट पे जहां पे टू लाइन्स मीट करती है दे फॉर्म एन एंगल. तो वन टू थ्री, थ्री पॉइंट्स आर देयर, सो देयरफॉर थ्री एंगल्स आर देयर, एंड दैट इज व्हाई इट इज नोन एज अ ट्राइंगल. ओके, देन नेक्स्ट इज अ सर्कल. सर्कल डज नॉट हैव एनी स्ट्रेट लाइन, इट इज मेड अप ऑफ वन कर्व लाइन, सो देयरफॉर देयर इज नो पॉइंट, नो एंगल. एंड सिमिलरली ओवल ऑल्सो, दिस इज ऑल्सो मेड अप ऑफ वन कर्व लाइन, इट ऑल्सो डज नॉट हैव एनी पॉइंट, सो नो एंगल. ओके, सो दीज आर द फाइव बेसिक शेप्स विच वी हैव डन इन द क्लास. ओके, दीज आर द फाइव बेसिक शेप्स. नाउ आफ्टर दैट वी डिड, फिर मैंने बताया था कि वी कैन यूज शेप्स टू मेक डिफरेंट टाइप ऑफ ड्रॉइंग्स. हम ये प्लेन शेप्स को यूज करके बहुत तरह की ड्रॉइंग्स बना सकते हैं. कुछ टू एग्जाम्पल्स आर गिवन इन योर बुक, एंड आई ऑल्सो गिव टू थ्री एग्जाम्पल्स, सो यू कैन मेक एनी टाइप ऑफ ड्रॉइंग यूजिंग दीज शेप्स. उसके बाद वी कैन मेक डिफरेंट टाइप ऑफ पैटर्न्स ऑल्सो. वेन यू लुक अराउंड योर सेल्फ, आप जब अपने चारों तरफ देखोगे तो आपको बहुत तरह के पैटर्न दिखेंगे. ठीक है, द थिंग्स विच यू यूज इन योर होम, लाइक जो आप कपड़े पहनते हो, घर में कर्टन्स होंगे, घर में बेड कवर होगा, बेडशीट होगा, ऑल दिस फॉलो अ पैटर्न, एवरीथिंग हैज अ पैटर्न. ठीक है, तो वी कैन यूज डिफरेंट शेप्स टू मेक पैटर्न्स. वी कैन यूज पैटर्न यूजिंग सेम शेप ऑल्सो. वी कैन यूज पैटर्न्स यूजिंग डिफरेंट शेप्स ऑल्सो. बहुत तरह से पैटर्न बना सकते हैं शेप्स को यूज करके, दैट इज अप टू यू. ठीक है, आप एक शेप से भी पैटर्न बना सकते हो, आप टू या टू से ज्यादा शेप यूज करके भी पैटर्न बना सकते हो. वो आपके ऊपर है कि आप उसको कैसे यूज करते हो, कैसे बनाते हो. ओके, सो देन आफ्टर दैट वी डिड पैटर्न्स इन शेप, एंड देन वी डिड पैटर्न्स इन नंबर्स ऑल्सो. जैसे हम शेप्स के साथ पैटर्न बना सकते हैं, वी कैन मेक पैटर्न्स यूजिंग नंबर्स ऑल्सो. जो आप मल्टीप्लीकेशन टेबल बोलते हो, वॉट इज इट, इट इज अ पैटर्न ऑल्सो, बिकॉज इट इज फॉलोइंग द सेम रूल एवरी टाइम. फोर का टेबल है, वन फोर जर फोर, टू फोर जर एट, थ्री फोर जर ट्वेल्व, फोर फोर जर सिक्सटीन. तो आप हर बार जब आंसर देखोगे तो यू विल सी दैट एवरी टाइम वी आर गेटिंग द आंसर बाय एडिंग फोर टू द प्रीवियस नंबर. फोर का टेबल है तो हर एक फोर, वन फोर जर फोर, अभी फोर में हमने फोर एड किया तो फाइव सिक्स सेवन एट, टू फोर जर एट, एट में फोर एड किया तो नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व ट्वेल्व, सो थ्री फोर जर ट्वेल्व, एंड सो ऑन. सो ऑल द मल्टीप्लीकेशन टेबल्स दे फॉलो अ पैटर्न. जिस भी नंबर का टेबल है, हम आंसर में वी कीप ऑन एडिंग दैट नंबर टू गेट द नेक्स्ट नंबर. ठीक है, ये मैंने बताया था. नॉट टूडे वी विल बी स्टार्टिंग विथ सॉलिड शेप्स. ओके, सो चिल्ड्रन टर्न टू पेज नंबर 46. ठीक है, टर्न टू पेज नंबर 46, दैट इज सॉलिड्स अराउंड अस. अभी अगर ये जो प्लेन शेप है, दीज प्लेन शेप्स, इफ यू एड अ थर्ड डायमेंशन, लेंथ इज देयर, ब्रेथ इज देयर, इनमें अगर हम एक थर्ड डायमेंशन एड कर देंगे विच इज हाइट, देन दे विल बिकम सॉलिड शेप्स. ओके, तब वो क्या होंगे, वो सॉलिड शेप्स हो जाएंगे. ओके, सो ऑल अराउंड यू, आपके चारों तरफ बहुत तरह के शेप्स हैं. ठीक है, जो चीजें घर में यूज करते हैं, एवरीथिंग हैज अ शेप. सो दैट इज व्हाई इट इज सेड सॉलिड्स अराउंड अस. सॉलिड्स मीन सॉलिड शेप्स. प्लेन शेप में अगर हम थर्ड डायमेंशन डाल देंगे, दैट इज हाइट, सो इट विल बिकम अ सॉलिड. ठीक है, अगर हम हाइट डाल देंगे, देन यू विल नॉट बी एबल टू पेस्ट इट ऑन द प्लेन सर्फेस, क्योंकि फिर वो उसकी हाइट भी हो गई. अभी आप जस्ट इमेजिन, बॉल होती है जो सर्कल, बॉल को आप वॉल पे पेस्ट कर सकते हो, यू कैन नॉट डू इट, आप उसको नहीं कर सकते बिकॉज इट हैज हाइट ऑल्सो. ठीक है, सो टूडे वी विल बी डूइंग सॉलिड्स अराउंड अस. सो दिस इज पेज नंबर 47, नॉट 46, दिस इज पेज नंबर 47 चिल्ड्रन. सॉलिड्स अराउंड अस, एस ओ एल आई डी एस, सॉलिड्स ए आर ओ यू एन डी, अराउंड अस.
SOLIDS, सॉलिड्स, दैट इज सॉलिड शेप. सॉलिड्स का मतलब है यहाँ पे सॉलिड शेप से है, ठीक है. ARON D, अराउंड. अराउंड मतलब हमारे चारों तरफ. US मतलब हम लोग, ठीक है. तो हमारे चारों तरफ अलग अलग तरह के शेप्स हैं. किचन में आप देखो, मम्मी इतनी तरह की चीजें यूज करती हैं. सबसे पहले जो गैस का सिलेंडर है उसका एक शेप है. मम्मी जो कंटेनर्स यूज करती हैं, ठीक है, जो बॉटल्स यूज करती होंगी, डिब्बे यूज करती होंगी जिसमें राशन है, मसाले हैं, स्पाइसेस, सारी चीजें रहती होंगी. सो कोई बॉटल है, लंबी बॉटल हो सकती है, राउंड हो सकती है, अलग अलग शेप की बॉटल्स हो सकती हैं, ठीक है. ग्लास यूज करते हो, कटोरिया यूज करते हैं हम, तो जो भी चीजें हम यूज करते हैं, वॉट एवर थिंग्स वी यूज, हमारे घर में आसपास जितनी भी चीजें हैं, एवरीथिंग हैज अ शेप. ओके, सो नाउ कलेक्ट सम सॉलिड्स फ्रॉम योर नेबरहुड विच आर सिमिलर टू द फॉलोइंग, ठीक है. सॉलिड शेप्स को हम थ्री डायमेंशनल शेप्स भी कहते हैं, बिकॉज देयर इज अ थर्ड डायमेंशन, दैट इज हाइट. इसके पहले भी हमने टू डायमेंशन शेप्स पढ़ा, सो दैट इज प्लेन शेप्स. सॉलिड शेप्स आर ऑल्सो नोन एज थ्री डायमेंशन शेप्स, ठीक है. सॉलिड दैट मीन सॉलिड शेप्स, सॉलिड SHAPES, सॉलिड शेप्स आर ऑल्सो नोन एज थ्री डायमेंशनल, DIMENSION, थ्री डायमेंशनल शेप्स, ठीक है. तो सॉलिड शेप्स आर ऑल्सो नोन एज थ्री डायमेंशनल शेप्स. एंड वॉट आर द थ्री डायमेंशंस? दीज आर LENGTH, लेंथ, BREADTH, ब्रेथ और विथ, एंड थर्ड इज HEIGHT, ठीक है. सो दीज सॉलिड्स हैव थ्री डायमेंशंस, दैट इज लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट. लेंथ दैट इज लंबाई, किसी भी चीज की लंबाई. आप अपनी अगर बुक देखोगे, ठीक है, इफ यू सी योर बुक, आप अपनी मैथ्स की बुक देखोगे, तो इट हैज थ्री डायमेंशंस, दिस इज योर मैथ्स बुक. इसकी लेंथ है, इसकी ब्रेथ है, एंड इट हैज हाइट ऑल्सो, ठीक है. सो LENGTH, लेंथ दैट इज लंबाई, BREADTH, ब्रेथ, ब्रेथ और WIDTH, विथ, दोनों का मतलब होता है चौड़ाई. लेंथ मीन्स लंबाई, किसी भी चीज की लंबाई. ब्रेथ और विथ का मतलब है चौड़ाई, ठीक है. ब्रेथ और विथ बोथ मीन्स द सेम, चौड़ाई. और हाइट HEIGHT, हाइट, हाइट मीन्स ऊंचाई, ठीक है. किसी भी चीज की कितनी हाइट है, इसलिए कहते हैं स्ट्री की बहुत हाइट है, इस बिल्डिंग की बहुत हाइट है, ठीक है. तो हाइट मीन्स, किसी भी चीज की हाइट मीन्स ऊंचाई. ओके, तो सॉलिड शेप्स आर देयर और अराउंड अस, ठीक है. अभी हम सॉलिड शेप्स के बारे में पढ़ेंगे. नाउ पेज नंबर 47, कलेक्ट सम सॉलिड्स फ्रॉम योर नेबरहुड विच आर सिमिलर टू द फॉलोइंग. नाउ जैसे हमने अभी प्लेन शेप्स में पढ़ा कि देर आर फाइव बेसिक शेप्स, फाइव बेसिक प्लेन शेप्स, तो वैसे ही फाइव बेसिक जो सॉलिड शेप्स हैं, ठीक है. तो व्हाट इज द फर्स्ट शेप? द फर्स्ट शेप इज, इसको मैं इरेज कर रही हूं, सॉलिड शेप. क्या क्या सॉलिड शेप्स हैं, ठीक है. सॉलिड शेप्स मतलब सॉलिड, अराउंड अस का मतलब है सॉलिड शेप्स. ओके, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ, इट मीन्स SOLID, सॉलिड, SHAPES, सॉलिड शेप्स, ठीक है. तो व्हाट आर द सॉलिड शेप्स, कौन कौन से हैं? जैसे हमने रेक्टेंगल पढ़ा था ना, ठीक है. दिस इज CUBOID, क्यूबॉइड. अभी मैं सबके बारे में डिटेल में बता रही हूं, इसको फिर से मैं बना दूं थोड़ा सा, ये क्यूबॉइड है.
Then next is this is cube, cube, okay. Then circle जो होता है third solid shape is sphere which is circular in shape. S P H E R E sphere. First will be capital, first letter capital होगा बेटा सबका. S P H E R E sphere. Then next is cylinder. This is cylinder, okay. C Y L I N D E R cylinder. And fifth solid shape is cone, C O N E cone, okay. Now these are the five basic solid shapes, जो solid shapes होते हैं, okay. Now I will tell you about each solid shape. ठीक है. Now first is a cuboid. ठीक है, first solid shape जो है वो cuboid है. Cuboid जैसे rectangle होता है, in rectangle opposite sides are equal. ठीक है, तो cuboid is a solid shape. जैसे ये matchbox है. ठीक है, matchbox, the name of the shape of this matchbox is cuboid. इसमें आप देखोगे कि जो ये वाला फेस है, इसका जो सामने वाला फेस दिख रहा है, जो हमें सामने उसका जो पार्ट दिखाई पड़ता है, दैट इज नोन एज द फेस. जैसे बुक भी आप जब देखते हो, आपने अपनी बुक देखी, जैसे ये है, अभी हमने ये देखा, तो ये जो सामने वाला जो फेस है वो हमें दिखाई पड़ रहा है. जैसे हमारा फेस होता है, ठीक है, सेम वे लाइक वी हैव फेस, चेहरा, तो जो साइड हमें दिखाई पड़ता है दैट साइड इज नोन एज फेस. ठीक है, तो एनी क्यूबॉइड, क्यूबॉइड में जो उसका हर एक फेस होगा, इट हैज सिक्स फेसेस. आप देखोगे तो वन, सिंस थ्री डायमेंशन है, तो वन जैसे ये वाला है फेस, उसके बैक साइड में टू, देन दिस फेस तो उसके इधर बैक साइड में है थ्री फोर, दिस साइड एंड दिस साइड. ओके, सो इट हैज सिक्स फेसेस. अ क्यूबॉइड हैज सिक्स फेसेस. एंड आप हर एक फेस में देखोगे कि हर एक फेस जो है दैट इज रेक्टेंगुलर इन शेप. क्यूबॉइड में जो उसके आप फेसेस देखोगे तो एवरी फेस इज रेक्टेंगुलर इन शेप. ठीक है, क्यूबॉइड में आप देखोगे कि हर एक फेस जो है वो रेक्टेंगल है. ये फेस आप देखोगे तो दिस इज रेक्टेंगुलर, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, ये और ये, ये और ये. ठीक है, तो ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल. इसके जस्ट पीछे ये है, ये फेस है, सेम थिंग, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, ये साइड और ये साइड इक्वल है, ये साइड इक्वल है. वन टू, देन इफ यू सी दिस फेस, सो अगेन यू विल फाइंड द सेम थिंग, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, ये साइड और ये साइड इक्वल है, ये साइड और ये साइड इक्वल है. ठीक है, सिमिलरली इसके जो पीछे ये शेप है, ये जो फेस है इसका, अगेन सेम थिंग, एंड ये फेस देखोगे तो अगेन सेम थिंग, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल. सो इट हैज थ्री डायमेंशंस, इसकी लेंथ, ठीक है, लंबाई, लेंथ दैट इज लंबाई, देन विड्थ दैट इज चौड़ाई, एंड ये हाइट, इसकी हाइट दैट इज ऊंचाई, कितना ऊंचा है. तो इसको अगर आप देखोगे दिस इज द हाइट. ठीक है, लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट, थ्री डायमेंशंस हो गए, है ना, लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट. ठीक है, इट हैज थ्री डायमेंशंस. दिस इज एल ई एन जी टी एच लेंथ, दिस इज विड्थ और ब्रेथ, and this is height, h e i g h t. So since three dimensions are there, so it is, these are solid shapes. ठीक है, तो अभी आप ये देखोगे जैसे मैच बॉक्स है. ठीक है, दिस इज अ क्यूबॉइड. इफ यू सी योर बुक, जस्ट अ मिनट चिल्ड्रन, अगर आप अपनी ये बुक देखते हो, योर बुक इज क्यूबॉइड, इट हैज लेंथ है इसकी, लेंथ, ब्रेथ एंड ये हाइट. ठीक है, किसी की हाइट ज्यादा हो सकती है, किसी की हाइट कम हो सकती है,
बट अ सॉलिड शेप, सॉलिड शेप का मतलब ये है कि इट हैज हाइट, ठीक है। तो ये इसकी लेंथ है, इसकी ब्रेथ एंड हाइट, ठीक है। सो दिस इज अ क्यूबॉइड, अगेन इट हैज सिक्स फेसेस, ऑल द क्यूबॉइड्स विल हैव सिक्स फेस, वन बैक साइड में टू, देन दिस साइड थ्री, ये जो इसकी हाइट है फोर, ठीक है, फाइव एंड सिक्स। सो दिस इज क्यूबॉइड। अनदर एग्जाम्पल इज योर फोन, जैसे जो फोन होता है, हम जो फोन यूज करते हैं, ठीक है ना, फोन भी क्या है, दिस इज ऑल्सो अ क्यूबॉइड बिकॉज इट हैज लेंथ, ये इसकी लेंथ हो गई, दिस इज विड्थ एंड ये इसकी हाइट है, ठीक है, लेंथ इज देयर, विड्थ इज देयर, हाइट इज देयर, सो दिस इज क्यूबॉइड। समझ में आ गया, इसको आप देखोगे तो लेंथ इज देयर, लेंथ, विड्थ एंड हाइट, तो दिस इज अ क्यूबॉइड। अनदर एग्जाम्पल ऑफ क्यूबॉइड इज द रिमोट, रिमोट विच वी यूज, चाहे टीवी का रिमोट है, एसी का रिमोट है, दिस इज ऑल्सो अ क्यूबॉइड। ऑल दीज क्यूबॉइड्स हैव सिक्स फेसेस एंड इन ईच फेस इज रेक्टेंगुलर इन शेप, तो क्यूबॉइड में ईच फेस इज रेक्टेंगुलर इन शेप, ठीक है। सो अ क्यूबॉइड विल हैव सिक्स फेसेस, ठीक है, सिक्स फेसेस होंगे एंड हाउ मेनी लाइन्स इट विल हैव, सिक्स फेसेस, जैसे ये क्यूबॉइड है तो सिक्स फेसेस, मैं मैच बॉक्स लेती हूँ, ठीक है, सिक्स फेसेस है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है, सिक्स फेस, देन इट विल हैव वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, इट विल हैव एट पॉइंट्स, ठीक है, एट पॉइंट्स और एट कॉर्नर्स, सिक्स फेस है तो उसका जस्ट डबल द नंबर इसकी साइड्स होंगी, काउंट द साइड्स, वन टू थ्री फोर, देन बैक साइड में फाइव सिक्स सेवन एट, ये नाइन टेन इलेवन एंड ट्वेल्व। सो एनी क्यूबॉइड, कोई भी क्यूबॉइड शेप होगा, इट विल हैव सिक्स फेसेस, इट विल हैव ट्वेल्व साइड्स, साइड्स मतलब ये, एंड इट विल हैव एट पॉइंट्स और एट कॉर्नर्स, वन टू थ्री, वन टू थ्री फोर एंड फाइव सिक्स सेवन एट, ओके। सो एनी क्यूबॉइड विल हैव सिक्स फेस, सिक्स फेसेस एंड ऑल द फेसेस विल बी ऑफ रेक्टेंगुलर शेप, इट विल हैव एट पॉइंट्स एंड इट विल हैव ट्वेल्व साइड्स, ओके। नाउ नेक्स्ट इज चिल्ड्रन क्यूब, ठीक है, जैसे क्यूब मैंने बताया था, क्यूब एंड क्यूबॉइड बोथ हैव सेम नंबर ऑफ फेसेस, मेरे पास बेटा लूडो का डाइस नहीं है, दैट इज वाई आई कैन नॉट शो यू, बोथ हैव सेम नंबर ऑफ फेसेस, ठीक है, बिकॉज दोनों में बस डिफरेंस क्या है कि स्क्वायर हैज ऑल द साइड्स इक्वल एंड इन अ रेक्टेंगल अपोजिट साइड्स आर इक्वल, ठीक है, बस इतना ही डिफरेंस है, तो रेस्ट ऑफ द थिंग्स विल ऑल्सो रिमेन सेम। जैसे मैंने बताया था क्यूब का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है योर लूडो का जो डाइस होता है, लूडो खेलते हो, लूडो का डाइस है, और रूबिक क्यूब, जो रूबिक क्यूब होता है जिसमें मैंने बताया था कि इट हैज ऑन ईच साइड इट हैज सिक्स फेसेस एंड ऑन ईच साइड देर आर नाइन स्मॉल स्क्वायर्स, अलग अलग कलर के स्क्वायर्स होते हैं, सिंस सिक्स साइड्स आर देयर तो सिक्स कलर के स्क्वायर्स है, एंड यू हैव टू अरेंज देम इन सच ए मैनर दैट वन साइड हैज ऑल द स्क्वायर्स ऑफ सेम कलर, ठीक है, मतलब क्यूब की, रूबिक क्यूब की एक साइड एक कलर की हो, सिंस इट इज क्यूब इन शेप इसका नाम है रूबिक, एंड रूबिक इज द पर्सन हु इन्वेंटेड इट, ठीक है, तो जिनकी प्रैक्टिस हो जाती है दे डू इट सो फास्ट, फ्यू सेकेंड्स में वो पूरा उसको एडजस्ट कर देते हैं, ऐसे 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 घुमा करके पूरा उसको एडजस्ट कर देते हैं, मतलब एक साइड में एक कलर, ठीक है। क्यूब ऑल्सो हैज सिक्स फेसेस, जैसे क्यूबॉइड है, सेम थिंग विथ क्यूब, सिक्स फेसेस आर देयर, ठीक है, एंड क्यूब में ईच फेस इज ऑफ स्क्वायर शेप, जैसे क्यूबॉइड में ईच फेस इज रेक्टेंगुलर इन शेप, इन अ क्यूब ईच फेस इज स्क्वायर इन शेप, ओके। देन यू हैव स्फीयर, सर्कल जैसे होता है, ठीक है, तो स्फीयर को तो वो राउंड चीज है, अभी जैसे बॉल होती है, परफेक्ट एग्जाम्पल इज योर बॉल, ठीक है, बॉल इज स्फेरिकल इन शेप, मेरे पास तो बॉल नहीं है, बॉल इज स्फेरिकल इन शेप, ये मैं दिखा रही हूं, जैसे ये है, दिस इज स्फेरिकल, ये दिस इज
द मॉडल ऑफ अ ग्लोब, ठीक है, ग्लोब जिसमें हम जो अर्थ का मॉडल होता है, ग्लोब के बारे में मैं आई विल टेल यू लेटर. सो दिस इज स्फेरिकल इन शेप, ये दिस इज लाइक अ बॉल ओनली, है ना. तो इट डज नॉट हैव एनी लेंथ, इट डज नॉट हैव एनी ब्रेथ, कोई लंबाई चौड़ाई नहीं है, बट हाइट इज देयर, हाइट इज की. सो सिंस इट इज मेड अप ऑफ कर्व लाइन, इसको हम रोल कर सकते हैं. सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ अ स्फीयर, स्फेरिकल शेप जिसको बोलते हैं. तो स्फीयर का एग्जाम्पल क्या है, बेस्ट एग्जाम्पल इज बॉल, ठीक है, बॉल है. देन ऑल द राउंड फ्रूट, जैसे टोमेटो होता है, टोमेटो कभी कभी ओवल शेप भी होता है एंड कभी कभी इट इज स्फेरिकल ऑल्सो. कुछ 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 टोमेटोज होते हैं देर एब्सोल्यूटली राउंड, बिल्कुल गोल से होते हैं. सो जैसे ऑरेंज है, ऑरेंज यूजुअली गोल होता है एक साइड में, ऑफकोर्स उसमें थोड़ा दबा हुआ होता है, बट दैट इज राउंड. टोमेटो कभी कभी ओवल शेप का भी मिल जाता है, थोड़ा लंबा जो टोमेटो होता है, ठीक है. तो ऑल द फ्रूट्स विच आर राउंड, जो सर्कल में जो स्फेरिकल शेप जिनका होता है, दैट इज स्फीयर, बॉल है, दिस इज स्फेरिकल शेप, ओके. इट डज नॉट हैव एनी लेंथ एनी ब्रेथ, इट हैज हाइट, सो दैट इज स्फीयर. देन नेक्स्ट इज यू कैन से, अभी हमने किसकी बात किया, क्यूब, क्यूबॉइड एंड स्फीयर. देन नेक्स्ट इज सिलेंडर, ठीक है. सिलेंडर हम किसे कहते हैं, सिलेंडर में भी देखोगे आप थ्री सर्फेस है. अभी सिलेंडर का मैं आपको एग्जाम्पल दिखा रही हूँ, लाइक जैसे बॉटल होती है, ठीक है. अच्छा जस्ट मिनट, चलो ये मार्कर है, मार्कर विच आई यूज, ठीक है. इसमें क्या है, एक इसका ये वाला सर्फेस है, राउंड वाला सर्फेस है ये पूरा, एक इस साइड का सर्फेस है, एक इस साइड का सर्फेस है. आई विल शो यू वन मोर थिंग, दिस इज स्फेरिकल इन शेप, सॉरी सिलेंड्रिकल. इसका एक तो ये पूरा फेस है, ये जो फेस है, वन इज दिस साइड एंड वन इज दिस साइड. जैसे जो किचन में मम्मी सिलेंडर यूज करती हैं, तो एक तो उसका राउंड फेस जो पूरा हमें सामने दिखाई पड़ता है, एक उसका बेस है एंड एक इसका ऊपर का है. सो हियर ऑल्सो यू कैन सी वन इज दिस शेप साइड, वन इज दिस फेस एंड वन इज दिस फेस. सो स्फीयर, a cylinder has three faces, sphere has only one face. देखो आप sphere देखोगे, sphere में it has only one face. There is no length, there is no breadth, there is no point. कोई point नहीं है, कोई side नहीं, only one face. Okay? जो cylinder होता है it has three surface. One is this, ये जो हमें दिख रहा है, one is this and one is this. So it has three surface. Okay? एंड टू लाइन्स, एक ये वाली लाइन है. कोई भी दो साइड्स, दो फेसेस जहां पे आके मिलेंगे तो वो एक लाइन डेफिनेटली बनेगी ही बनेगी. सिंस इन स्फीयर देयर इज नो लाइन, सो देयर इज नो, कोई इसमें लाइन नहीं है तो इसलिए कोई उसका साइड भी नहीं है. स्फीयर में, सिलेंडर में दिस फेस एंड दिस फेस, तो ये दोनों जो मिल रहे हैं, एक ये लाइन बन रही है, देन दिस फेस एंड दिस फेस, दिस लाइन. सो सिलेंडर हैज थ्री फेसेस, टू लाइन्स एंड नो पॉइंट, कोई पॉइंट नहीं है इसमें. ओके, तो अ सिलेंडर, सिलेंडर जो शेप होता है उसके, उसमें थ्री फेसेस हैं, टू लाइन्स हैं एंड नो पॉइंट. ओके, एंड लास्ट इज अ कोन, जो कॉनिकल शेप, ये वाला जो शेप होता है, ठीक है. कोन शेप में, सिलेंडर शेप का और एग्जाम्पल, जैसे आपका जो ग्लास होता है, ठीक है, जो मग जिसमें चाय पीते हैं या दूध पीते हैं, उसमें भी आप देखोगे ऐसे स्ट्रेट रहता है, एक बेस रहता है एंड ऊपर का जो सरफेस है, ऑफ कोर्स इट इज ओपन. जो मम्मी डिब्बे यूज करती हैं घर में, किचन में राशन रखने के लिए, या जो घी का डब्बा होता है, स्टील के डब्बे होते हैं, उनका कैसा शेप होता है, ऐसे ही शेप होता है ना. बेस होगा नीचे से, ये जैसे ये डब्बा है, नीचे से ऐसा बेस होता है और ऊपर ढक्कन रहता है. सो दीज आर सिलेंडर, सिलेंड्रिकल इन शेप, ठीक है. कोन है, कोन में देयर आर टू सर्फेस. मेरे को बेटा घर में और तो कोई कोन का एग्जाम्पल नहीं मिला, तो ये मैं बेल ले आई, ठीक है. कोन है, देखो ये यहां से ऐसे पॉइंटेड है, एक इसका ये शेप है ऐसे करके और एक इसका ये साइड है, ठीक है. तो कोन के जो है, देयर आर टू साइड्स ऑफ अ कोन, ठीक है. टू इसके साइड से, एक ये साइड है, एक ये साइड है, ठीक है. तो ये साइड और ये साइड जहां मिलती है, दैट इज अ लाइन. ये एक लाइन हुई, ठीक है, और यू कैन से इसका जो लाइन है, या इसको एज भी बोलते हैं, एंड ये पॉइंट, ठीक है.
तो जैसे ये कोन है, एक ये वाला सरफेस है, एक ये सरफेस है, टू सरफेस हुए, और जहां पे ये दो सरफेस मिलते हैं ये वाली लाइन है वन एज एंड जो इसका ये पॉइंट है। ठीक है, जैसे आप आइसक्रीम कोन खाते हो, आइसक्रीम कोन खाते हो दैट इज कॉनिकल इन शेप, उसका नाम ही है कोन। बर्थडे कैप जो पहनते हो आप सर पे, दैट इज कॉनिकल इन शेप। देन जो ट्रैफिक में देखा होगा, ट्रैफिक रोकने के लिए बीच में कोन लगा के रखते हैं। ठीक है, सो दीज आर द फाइव सॉलिड शेप्स विच वी फाइंड ऑल अराउंड अस। आप घर में चीजें देखोगे तो हर चीज का शेप, जो वेजिटेबल्स में जो कैरेट है, गाजर है, रेडिश, मूली, उसका शेप देखोगे दैट इज लाइक अ कोन। ऐसे इससे होता है ना, लंबा होता है, तो टू सर्फेसेज आर देयर, वन एज इज देयर एंड वन पॉइंट इज देयर। ओके चिल्ड्रन, सो दीज आर द फाइव बेसिक शेप्स, सॉलिड शेप्स, नॉट प्लेन शेप्स। दीज आर नोन एज सॉलिड शेप्स और दे आर ऑल्सो नोन एज थ्री डायमेंशनल शेप्स। थ्री डायमेंशनल मीन्स दे हैव थ्री डायमेंशंस, दे हैव लेंथ, दे हैव विड्थ और ब्रेथ एंड दे हैव हाइट। लेंथ मतलब लंबाई, विड्थ या ब्रेथ मतलब चौड़ाई एंड हाइट मतलब ऊंचाई। ओके चिल्ड्रन, सो दैट इज ऑल फॉर द डे। थैंक यू सो मच एंड हैव अ गुड डे।